देखो जंगल में रहने वाले लोग बिल में से सांप को कैसे पकड़ते हैं। कुछ बिल के आगे इस प्रकार का औजार लगा देते हैं, उसके बाद में जैसे सांप उसमें से निकलता है तो वो इसमें फंस जाता है। और देखो जो ये दोनों लड़कों बनने की कोशिश कर रहे हैं, वो जो लास्ट में बना हो तो देखकर आप भी चौंक जाओगे। ये दोनों लड़के जिराफ बनने की कोशिश कर रहे थे और यहाँ देखो असली का जिराफ बन जाता है। तो ये कैसे हुआ आप कमेंट करके जरूर बताओ। और ये देखो ऐसी टेबल बन रही है जिसे खरीदना आपके बस की बात बिल्कुल नहीं है। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ आप खुद ही देख लो, क्योंकि चंदन के पेड़ों की टेबल बन रही है जो बहुत ही ज्यादा विशाल पेड़ थे, उनको काट कर इनकी टेबल बनाई जाती है। इनमें बहुत ज्यादा खुशबू और सुगंधित होती है, इसलिए बहुत महंगी होती है। और चाइना टेक्नोलॉजी में कितना आगे है तो आप ये वीडियो देखकर ही समझ सकते हो, क्योंकि हर काम रोबोट के द्वारा भी किया जा सकता है। यहाँ पर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो।